एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ दाल मखानी की रेसिपी, और मैं बनाऊँगी उसके साथ रुमाली रोटी, तो आपके साथ उसकी भी रेसिपी शेयर करूँगी। और अभी मैंने आपके साथ एक काढ़े की रेसिपी शेयर की थी, जो कि बहुत अच्छा काढ़ा है, इम्यूनिटी बूस्ट काढ़ा है, जो आपकी इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करेगा। और उसके बाद और उसमें मैंने क्या क्या इंग्रेडिएंट्स शेयर किए, उसको एक्चुअली मैंने जल्दी जल्दी बना लिया, क्योंकि मेरे घर से फ़ोन आया था इंडिया से, मेरी देवरानी का, कि आचाश्री ने एक काढ़ा बताया है, उसको जल्दी से बना के पी लो। तो मैं जैसे ही सो के उठी तो मैंने तुरंत वो काढ़ा बनाया और जल्दी से उसको पी लिया। तो मैं उसकी रेसिपी नहीं, आपको मैं फ़ोन उठा के उसको से वो नहीं कर पाई, बट फिर मैंने सोचा क्यों ना मैं आप लोग के साथ भी उसको शेयर कर लूँ, ताकि आप लोगों को भी वो हेल्प करे आपके कोल्ड कफ में और इस वाले जो वायरस से लड़ने के लिए। तो आपकी भी हेल्प करेगा वो, तो आप लोग भी बनाकर पी सकते हैं। तो उसके बाद आपको एक तो ये आपकी इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करेगा। उसके बाद सेकंड चीज़ है, अभी आप लोग सब्जी में गार्लिक और जो जिंजर होता है, मीन्स अदरक और लहसुन, उसको थोड़ा ज़्यादा डालकर आपकी सब्जियों में बनाएं, क्योंकि वो हमारी इम्यूनिटी सिस्टम को बहुत ज़्यादा बूस्ट करता है और सर्दी खांसी में भी आपको सहायता कर। तो बस अभी आप लोगों को ये सब चीज़ें थोड़ा घर में जो घर के नुस्खे होते हैं ना, वो सब आपको फॉलो करना है। ये जो मैंने काढ़ा बताया है आपको, वो भी पी सकते हैं आप, वो भी रोज़ डेली बेसिस पे आप पी सकते हैं, वो भी आपको बहुत ज़्यादा मदद करेगा। उसके बाद आप आपके बच्चों की डाइट में ड्राई फ्रूट्स भी कर सकते हैं, ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं। उनको थोड़ा सा बादाम खिलाइए, क्योंकि बादाम बहुत अच्छी होती है। तो आप आपके बच्चे के डाइट में, और आप भी खा सकते हैं कि आपको बादाम लेनी है। उसके बाद विटामिन सी को भी आप आपकी डाइट में कर सकते हैं, क्योंकि विटामिन सी भी हमारी इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करता है, हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाता है विटामिन सी। तो आप लेमन, ऑरेंज, अभी तो ऑरेंज भी बहुत अच्छे अच्छे आ रहे हैं, तो आप ऑरेंज भी खा सकते हैं। उसके बाद कीवी, जो भी मतलब थोड़ा सा विटामिन सी, लेमन तो सबसे अच्छा तरीका है, लेमन आप आपके डाइट में ज़रूर ऐड करिए अभी, तो वो सब आपको बहुत हेल्प करेगा। तो बस यही है। उसके बाद आपको पैनिक नहीं करना है। अभी तो आजकल क्या हो रहा है ना, कि अगर हम कहीं पे भी जाते हैं, ऐसे कभी ग्रॉसरी स्टोर गए या फिर नॉर्मल, हमें मतलब हमारा अभी मेंटलिटी हमारी सबकी यही हो गई है टेंशन के मारे, कि अगर हमें थोड़ा सा ही कफ या कोल्ड हो रहा है तो हमें ऐसा लगता है कि शायद हमें तो नहीं हो गया, जबकि हम घर के अंदर हैं, कहीं जा भी नहीं रहे। तो भी क्या होता है ना, सिचुएशन अभी ऐसी चल रही है तो टेंशन हो ही जाता है। होप आप लोग भी मेरे साथ रिलेट करेंगे कि आप सबका भी वही हाल होगा जो मेरा है, कि थोड़ा सा भी अगर कुछ कफ कोल्ड हो रहा है या कुछ गले में लग रहा है, कि तो फिर वही थिंकिंग में वही आ जाता है कि अरे मुझे तो नहीं हो गया है, ऐसा तो नहीं कि मुझे हो रहा होगा। तो वही सब नहीं सोचना है, पैनिक नहीं करना है, क्योंकि बस थोड़ा सा अपने सफाई रखिए, हाथ धो लीजिए। अगर आप कहीं जा रहे हैं, किसी चीज़ को टच कर रहे हैं बाहर मतलब, तो बस आपको अच्छे से हैंड वॉश करने हैं। या फिर अगर आपके पास वहाँ पे हाथ धोने की वो नहीं है, तो आप जो अल्कोहल वाला सैनिटाइज़र है ना, वो आपको यूज़ करना है, तो बस वो कर लीजिए। और घर के अंदर है तो ये नहीं कि बार बार आप हाथ ही धो रहे हैं, कुछ भी टच कर लिया तो आपको लग रहा है तो हाथ ही धो रहे हैं, ऐसा भी नहीं है, क्योंकि घर के अंदर है। बस थोड़ा क्लीनिंग का आप लोग को ध्यान रखना है, सब कुछ पोंछ लीजिए अच्छे से। और बस फिर उसके बाद और थोड़ा बच्चों का ध्यान रखिए, बच्चों की क्लीनिंग का भी बहुत ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि बच्चे खेलते रहते हैं, ये खिलौना टच कर रहे हैं, वो खिलौना टच कर रहे हैं, उसके बाद वो उन्हीं हाथों से कुछ कुछ खा लेते हैं। तो उनको सैनिटाइज़र की बजाय उनके हाथ धुलवाइए आप अच्छे से, फिर उनको कुछ भी मॉइस्चराइज़र जो क्रीम होती है वो लगा दीजिए, क्योंकि बच्चे बहुत सेंसिटिव होते हैं ना, बहुत छोटे होते हैं, तो आपको वही करना है। उसके बाद बच्चों को बस ये नहीं है कि बार बार आप सैनिटाइज़र लगाए ही जा रहे हैं, वो सब तो फिर क्या है ना, कि घर के अंदर है तो उतना कुछ ज़रूरत नहीं है। बस बाहर जा रहे हैं तो आपको ज़रूर ध्यान रखना है कि मास्क पहन के जाइए, ऐसे लोगों से थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन करिए, और बस यही है, और सब कुछ अच्छा हो जाएगा जल्दी। बस होप करना है, सब लोग को प्रे करना है भगवान जी से कि जल्दी से सब कुछ अच्छा हो जाए। बस अभी तो वैसे भी इंडिया में भी वही है कि अभी 31 मार्च तक सब कुछ बंद है, सबको घर पे ही रहना है, और यहाँ पे भी सेम यही सिचुएशन है कि सबको घर पे ही रहना है, कहीं सोशल गैदरिंग नहीं करनी है। तो बस ये मैसेज फैलाइए, सबको इंकरेज करिए कि मत करिए सोशल गैदरिंग, नहीं जाइए कहीं बाहर, कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होने वाला दो हफ्ते में, अगर आप घर के अंदर रह जाएंगे तो। फिर उसके बाद जब माहौल अच्छा हो जाएगा तो खूब घूमिए, खूब फिरिए, खूब खाइए, सब कुछ करिए। बस अभी थोड़ा
एक हमें एकजुट रहने की आवश्यकता है। सबको आप बहुत इंकरेज करिए, आप लोग मैसेज करिए, मैसेज फैलाइए कि सब लोग घर पे रहिए और थोड़ा साफ सफाई का भी ध्यान रखिए। बस यही सब है कि तो सब कुछ जल्दी से ही नॉर्मल हो जाएगा। और आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं इतना क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि सेम सिचुएशन मेरी भी है। मैं भी वही सोच रही हूँ, मेरा भी अभी मैं भलाई कितना भी लोग अच्छा करने की मतलब अच्छा दिखाने की कोशिश करेंगे कि हाँ मुझे कुछ नहीं हो रहा, मुझे कोई डर नहीं लग रहा, बट सब लोग डरे हुए तो हैं ही अंदर से। सबको डर लग रहा है, मुझे भी डर लग रहा है, बट ठीक है, हम जो कर सकते हैं वो हमें करना चाहिए। और बस यही मुझे आपसे आप लोगों से कहना था। आप लोग बस ठीक है, थैंक यू, आप लोगों ने मेरी बात सुनी, थैंक यू सो मच। बस ठीक है, आगे ब्लॉग कंटिन्यू करते हैं। बनाऊंगी दाल मखानी, तो उसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी। अभी मुझे थोड़ा सा काम करना है तो मैं वो जल्दी जल्दी से कर लेती हूँ। थैंक यू सो मच। तो अभी हम जो इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा बनाने वाले हैं उसके लिए हमें चाहिए गुड़ 1 बड़ा चम्मच, ये आधा छोटा चम्मच के करीब चाहिए काली मिर्च, आधा छोटा चम्मच के करीब चाहिए हमें ये जिंजर, ड्राई जिंजर पाउडर है यानी कि सौंठ। आप नॉर्मल जो अदरक होता है ना वो भी आप ले सकते हैं इसकी जगह। इसके बाद हमें चाहिए तुलसी के पत्ते 8-10, बट मेरे पास इतने ही थे तो मैंने इतने ही ले लिए। अगर आपके पास ज़्यादा है तो ज़्यादा ले सकते हैं। उसके बाद हमें चाहिए एक आधा छोटा चम्मच इलायची का पाउडर और आधा छोटा चम्मच चाहिए लौंग। जो ये वाली चम्मच है ना इससे लिया है आधा छोटा चम्मच। ठीक है, अभी हम ना काढ़ा बनाना स्टार्ट करते हैं। और हमें इसको फिल करने के लिए हमें ऐसा कोई भी कांच का जार चाहिए जिसमें हम इसको रख सकें। डालेंगे आधा गिलास पानी, तो मैंने एक आधा गिलास पानी ले लिया है। इसको गर्म होने देंगे। गर्म हो गया है पानी, अभी गर्म हो गया है तो हम इसमें डाल देंगे ये गुड़। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे ये काली मिर्च का पाउडर। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे इसका लौंग का पाउडर। और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे ये इलायची का पाउडर, सौंठ और ये तुलसी के पत्ते। सभी को अच्छे से मिला देंगे। हम इसको अच्छे से उबलने देंगे। हम इसको तब तक उबालेंगे तब तक ये थोड़ा सा गाढ़ा ना हो जाए। उबलने लगा है ना ये, तो इसमें बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है और ये बहुत अच्छा काढ़ा है। ये ज़रूर ट्राई करिएगा। ये खांसी, सर्दी, जुकाम सब में आपको राहत पहुंचाएगा। ये काढ़ा बनकर रेडी है। अभी हम इसको गैस को बंद कर देंगे और इसको पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। कांच, क्योंकि अगर हम इसको गरम गरम कांच के बोतल में भर देंगे तो कांच टूट सकता है, तो हम इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। और अगर आपको अभी तुरंत पीना है तो आप इसको छान कर तुरंत सिप करके पी लीजिए। तो ये आपको बहुत राहत देगा सर्दी खांसी में। और ये अभी भी जो ये वायरस फैल रहा है उससे हमें लड़ने के लिए इम्यूनिटी प्रदान करेगा। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। तो अभी मैं इसको इस ग्लास में छान देती हूँ और फिर ये ठंडा हो जाएगा तो हम इसको एक बोतल में भर लेंगे। और ये जो इसका जो बचा है ना, इसको हम फेंकेंगे नहीं। आप चाय बनाइए तो चाय में इसको डाल लीजिए, तो ये इसको फेंकने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इसका जो अभी थोड़ा बहुत बचा होगा वो चाय में भी इसका फ्लेवर आ जाएगा। और ये मेरा काढ़ा बन गया है, तो इसको मैं अभी ठंडा होने दूंगी, फिर मैं इसको इस वाले जार में भर लूँगी। तो जब भी आप इसको पिए इसको थोड़ा सा गर्म कर लें, फिर इसको सिप करके पिए। जैसे चाय पीते हैं ना वैसे सिप करके पीना है इसको। बस हम इसको बंद करके रखते हैं। और आजकल मैं पोंछे में ना ये जो डिटॉल आता है ना, तो उसमें मैं डिटॉल का पोछा लगाने लगी हूँ। और मेरे पास वो भी है आइसोप्रोपाइल और अल्कोहल, उससे भी, या फिर मैं वो डालकर पोछा लगा लेती हूँ या फिर मैं डिटॉल डालकर पोछा लगा लेती हूँ। और ये यहाँ पर चल रही थी बेटू की दादी से बात, तो बेटू दिखा रही थी उसको कि उसको ए बनाने आने लगा है।
तो वो अपनी दादी को दिखा रही थी कि उसको ये बनाना आता है। तो इस टाइम मॉर्निंग में हमारा यही है कि घर पे बात होती है, वीडियो कॉल, बेटू से बात करते हैं सब लोग, या फिर हम लोग भी बात करते हैं घर पे, और बस मॉर्निंग की क्लीनिंग वगैरह यही सब रूटीन रहता है मॉर्निंग का। तो बस यही चल रहा था बेटू की बात, और बेटू दिखा रही थी कि उसको क्या क्या बनाने आने लगा है। मैं बना रही हूँ दाल मखनी। तो इसके लिए मैंने राजमा और ये जो काली दाल होती है ना, उसको रात में भिगो के रख दिया था। तो अभी ये अच्छे से भीग चुकी है। तो अभी हम इसको प्रेशर कुकर करेंगे। तो हम इसको जल्दी से धो लेते हैं एक बार, फिर इसको प्रेशर कुकर में डाल देंगे। तो अभी हम इसमें पानी डाल देंगे। तो मैंने इसमें 2 गिलास के करीब पानी डाल दिया है। और अभी हम इसमें डालेंगे सॉल्ट और थोड़ा सा डाल देंगे तेल, ताकि ये उफनाए नहीं तो मेरा एक कुकर थोड़ा ख़राब है ना, तो इसमें से पूरा पानी बाहर निकल जाता है। तो इसलिए थोड़ा सा तेल डाल दिया। और तभी हम कुकर को बंद कर देंगे और इसमें 4-5 सीटी लगा लेंगे। तो यहाँ पर मैंने आटा और मैदा दोनों लिए हैं। वैसे तो रुमाली रोटी सिर्फ मैदा की बनाई जाती है, बट हम इसको थोड़ा हेल्दी वे में बनाने के लिए मैंने इसमें 1 कप आटा लिया है और उतना ही सेम क्वांटिटी में मैंने मैदा ली है और उसी सेम क्वांटिटी में मैंने आटा लिया है, ताकि हम थोड़ा सा हेल्दी वे में बना सकें। तो मैं आटा और मैदा को दोनों को मिक्स कर लूँगी। अभी हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे थोड़ा सा नमक, आधा छोटा चम्मच के करीब, और थोड़ा सा डालेंगे तेल। ज़्यादा नहीं डालेंगे, बस 1 बड़ा चम्मच डालेंगे। और इसको अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए आटा में तेल अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अभी हम इसमें दूध डालकर इसको आटे को गूँथेंगे। हमें एकदम सॉफ्ट डो लगाना है, टाइट डो बिल्कुल नहीं लगाएं। अगर आप टाइट डो लगाएंगे तो आपकी रोटी सॉफ्ट नहीं बनेगी। और इसको हम दूध से आटे को बनाने वाले हैं। आप चाहो तो आप पानी से भी बना सकते हैं, बट मैं इसको दूध से बनाने वाली हूँ। दूध से, क्योंकि रोटी या पराठे जो भी कुछ बनाते हैं वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनते हैं। तो इसके लिए हम रूम टेम्परेचर वाला जो दूध है ना, उसको हम यूज़ करेंगे। तो अभी हम थोड़ा थोड़ा सा दूध डालकर इसको गूँथ लेंगे। मैंने ये छोटा ग्लास है जो, उसको इतना ग्लास मैंने दूध लिया है। ये देखिए, जितना रोटी का आटा सॉफ्ट लगाते हैं ना हम, उतना सॉफ्ट मैंने आटा लगा लिया है। और इसके ऊपर मैं थोड़ा सा तेल लगाकर इसको 10-15 मिनट के लिए रख दूंगी रेस्ट करने के लिए। देखिए दाल और राजमा अच्छे से बॉयल हो चुके हैं। अभी हम इसको थोड़ा सा प्रेस कर देंगे ताकि थोड़ा सा अच्छा हो जाए। तो अभी हम दाल मखानी का तड़का बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने ले लिया है बटर 1 बड़ा चम्मच, और इसमें मैं थोड़ा सा तेल डाल दूंगी ताकि जो बटर है ना वो जले नहीं। तो बस बटर अच्छे से मेल्ट कर लेंगे बटर को पहले। तो बटर मेल्ट हो चुका है, तो हम इसमें डाल देंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट। तो मैंने 1 बड़ा चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट लिया है और हम इसको अच्छे से सेक लेंगे। इसकी पूरी तरह से रॉ स्मेल चली जानी चाहिए। तो देखिए जिंजर गार्लिक पेस्ट सीख चुका है, इसने बटर को अलग कर दिया है। तो मैंने यहाँ पर डाल दिया है 2 बड़े टमाटर से बनी हुई टमाटर की प्यूरी। तो अभी हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा कश्मीरी रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा तीखा वाला चिली पाउडर, और 1 छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, और थोड़ा सा धनिया पाउडर आधा छोटा चम्मच के करीब, थोड़ा सा
हल्दी पाउडर आधा छोटा चम्मच के करीब, और सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अभी मैंने इसलिए डाल दिया है ताकि ये अभी टमाटर के साथ अच्छे से मसाले सीख जाएं। थोड़ा सा नमक भी ऐड कर दूंगी, और ध्यान रखें नमक डालते समय कि आपने दाल में भी नमक डाला था, तो अभी थोड़ा ही नमक ऐड करेंगे। अभी हम डालेंगे हमारा मेन इंग्रेडिएंट इस कसूरी मेथी। कसूरी मेथी बहुत अच्छी लगती है खाने में, सब्जियों में, और उसकी ग्रेवी, सब्जियों की ग्रेवी को एक बहुत अच्छा टेस्ट दे देती है। तो कसूरी मेथी को बिल्कुल भी स्किप ना करें, ज़रूर डालें। टमाटर अच्छे से सीख गया है, देखिए तेल को छोड़ने लगा है। तो अभी ये टमाटर अच्छे से सीख गया है, तो अभी हम इसमें डालेंगे क्रीम। तो मैंने इसमें डाल दिया है 2 बड़े चम्मच के करीब क्रीम। मिक्स कर लेंगे अच्छे से। कितना टेम्पटिंग दिख रहा है ना, गाजर के हलवे जैसा लग रहा है। और अच्छे से स्टर कर देंगे। अभी हम इसको 10 मिनट के लिए उबलने देंगे। देखिए इसमें अच्छा सा उबाल आ चुका है, कितना अच्छा कलर भी आ गया है। तो हमारी दाल मखानी बनकर रेडी है। बस हम गैस को बंद कर देंगे और हम बनाएंगे अब इसके साथ रुमाली रोटी। देखिए कितनी सुंदर दिख रही है ना। बनाते हैं रुमाली रोटी। तो इसके लिए जो डो लिया था उसको हम पहले एक बार अच्छे से नीट कर लेंगे। तो मैंने इसको अच्छे से नीट कर लिया है, और अभी हम इसके छोटे छोटे सी पेड़े बना लेंगे। मेरे पास कढ़ाई नहीं थी ना, ऐसा कोई बर्तन था कढ़ाई गहरी वाली, तो मेरे पास ये बॉक था, तो मैंने इसको ले लिया है और इसको मैंने गरम होने के लिए रख दिया है। तो जब तक ये गरम हो रहा है तब तक हम अपनी रोटी को बेल लेते हैं। तो मैंने आटे की एक लोई ले ली है, और इसमें हम थोड़ा सा मैदा लगा लेंगे, और हम इसको बहुत पतला बेलेंगे। बहुत पतला बेलना है, आप जितना पतला इसको बेल सकते हो आप उतना पतला इसको बेलें। क्योंकि हम प्योर मैदा से नहीं बना रहे हैं, इसमें हमने आटा भी मिलाया है, तो ये उतना पतला तो नहीं होगा जितना मैदा पतला हो जाता है, बट हमें उसको बहुत ही ज़्यादा पतला बेलना है, एकदम ट्रांसपेरेंट जैसे। देखिए मैंने इतना पतला बेल लिया है। अभी हम इसको इससे ज़्यादा बेलेंगे तो ये फट ना जाए, तो इसके लिए अभी हम बस इतना ही रहने देंगे इसको। ये बहुत बड़ा भी हो गया है, देखिए ट्रांसपेरेंट हो गया है, देखिए ट्रांसपेरेंट हो गया है एकदम। तो अभी हम इसको सेकेंगे। मैंने बॉक को गरम करने के लिए रख दिया था, तो ये अच्छे से गरम हो गया है। तो अभी मैं
तो ये नमक, तो मैंने ये नमक का पानी लिया है, तो मैं ये इसके ऊपर डालूंगी ताकि एक नॉन स्टिक जैसा एक लेयर बन जाए इसके ऊपर, और ये फिर रोटी इसके ऊपर चिपके नहीं। तो ऐसा हम इसके ऊपर डाल देंगे नमक का पानी। तो मैंने रोटी को इसके ऊपर चिपका लिया है बेलन के ऊपर। इस पर मैंने थोड़ा सा आटा डस्ट कर लिया था, फिर इसके बाद मैं इस पे रोटी को चिपका लूँगी। तो देखिए इस प्रकार से हम रोटी को इसके ऊपर डाल देंगे, और हमें इसको तेज़ आंच पे ही सेकना है। तो अभी हम इसको पलट लेंगे और इस साइड भी थोड़ा सेक लेंगे बस। तो मैंने इसको हल्का सा पका लिया है और हमारी रुमाली रोटी बनकर रेडी है। बस हम इसको आंच पे नहीं पकाना है, बस इसको ऐसे ही ये बनकर रेडी है। तो शाम के टाइम हम बेटू को ले गए थे साइकिल चलाने के लिए। यहीं सोसाइटी के बाहर स्कूल है, उसका ग्राउंड है ना, तो बिल्कुल खाली रहता है, वहाँ कोई नहीं रहता है। तो हम वहाँ पर बेटू को साइकिल चलाने के लिए ले गए थे थोड़ी देर के लिए, क्योंकि उसको बहुत बोर हो रहा था और वो बहुत परेशान कर रही थी। तो बस हमने सोचा कि चलो थोड़ा सा उसको थोड़ा घुमा कर लाते हैं। तो बस वो यहाँ पर थोड़ा साइकिल चला रही थी। बस फिर यहीं ब्लॉग को करते हैं हमें एंड। आई होप आप सबको अच्छा लगा होगा, ब्लॉग अच्छा लगा होगा तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए, और बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले। तो बस बिल्कुल अच्छे से आपका ध्यान रखिए, पैनिक ना करिए और ध्यान रखिए बस आपका। मिलते हैं अगले ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।